अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं बना रही हूँ आज ओरियो आइसक्रीम। तो उसके लिए इंग्रेडिएंट्स बहुत ही सिंपल हैं। मैंने 2 ओरियो लिया है, एक चोको चिप लिया है, एक कंडेंस मिल्क का पैक लिया है, एक आइसक्रीम का पैक लिया है और 1 कप दूध लिया है। ये अंदाज़ा है, इसमें से जस्ट थोड़ा सा दूध यूज़ होगा। वैसे ही मैंने 1 कप ले लिया है। तो सबसे पहले मेरे पास एक्चुअली ना पहले ही ना आधा पैक पड़ा था क्रीम का, तो मैंने वो भी यूज़ कर लिया और जो मैंने फ़्रेश क्रीम ली थी तो वो भी मैंने ले ली है। तो उसके बाद मैं थोड़ा सा इसमें दूध ऐड करूँगी, थोड़ा सा आप लोग भी अंदाजे के, तकरीबन मैंने आधा कप इसमें दूध लिया है। इसको मैं स्पैचुला की मदद से अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर लूँगी और बीटर की मदद से फिर हम लोग इसको अच्छे से बीट कर लेंगे। बीट करने का मकसद ये होता है कि जो हमारी क्रीम है उसमें फ्लफनेस आ जाए, मतलब उसका टेक्सचर चेंज हो जाएगा थोड़ा, क्योंकि जब तक इसमें बबल्स नहीं आएंगे वो फिर जब हमारी आइसक्रीम का वैसे टेस्ट नहीं आएगा। तो देखिए जैसे जैसे बीटर मूव कर रहा है तो उसी तरह हमारी जो क्रीम है वो भी थिक होती जा रही है और उसमें बबल्स आ रहे हैं। तकरीबन क्रीम हमारी अच्छे तरीके से बीट हो चुकी है। मैंने 5 मिनट क्रीम को बीट किया है। उसके बाद जो मैंने आपको बताया है, मैंने कंडेंस मिल्क लिया है, तो कंडेंस मिल्क को मैं ऐड कर लूँगी। मैंने बहुत थोड़ा कंडेंस मिल्क यूज़ किया है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मीठा होता है, तो मैंने इसको अपने अंदाज़े के मुताबिक यूज़ किया जितना आप लोगों को मीठा चाहिए। उसके बाद अब मैं अगेन उसको बीट करूँगी। तो क्रीम में मैंने कंडेंस मिल्क ऐड करने के बाद मैंने इसको दोबारा बीट किया और देखिए मैं स्टिल बीट कर रही हूँ। इसमें कैन में थोड़ा सा कंडेंस मिल्क रह गया था तो मैंने उसको भी निकाल लिया। उसके बाद हमारा काम है ओरियो को चॉप करना। तो ओरियो बिस्कुट्स को सबसे पहले मैं प्लेट में निकाल लूँगी। जितने मैंने लिए हैं तकरीबन कोई 10 से 15 बिस्किट्स होंगे ये। वो लेने के बाद मैं इसको ब्लेंडर में अच्छी तरीके से इसको ब्लेंड करूँगी। ब्लेंड करने के हम लोगों ने इसको प्रॉपरली पाउडर नहीं बनाना, हम लोगों ने इसके कुछ क्रंचेस हमने इस तरह ही छोड़ देना है क्योंकि वो जब आइसक्रीम बनेगी। तो देखें मैंने इसका प्रॉपर पाउडर नहीं बनाया, इसमें कुछ बिस्किट्स ऐसे ही हैं। तो उसके बाद हम वो टेक्सचर को हम लोग सारे को हम क्रीम में ऐड कर देंगे। क्रीम में ऐड करने के बाद मैं इसको थोड़ा स्पैचुला से मिक्स करूँगी ताकि जो हमारा मटीरियल है वो थोड़ा क्रीम में मिक्स हो जाए। उसके बाद देन अगेन मैं बीटर की मदद से इसको दोबारा अच्छे तरीके से बीट करूँगी और तकरीबन मैं इसको 5 से 10 मिनट प्रॉपरली बीट करूँगी ताकि ये जो हमारा मटेरियल है वो उसमें प्रॉपर मिक्स हो। तो आप लोग देख सकते हो कि हमारा जो आइसक्रीम का टेक्सचर है वो ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है और माशाल्लाह उसमें बबल्स भी निकलना शुरू हो गए हैं। तो हमारा आइसक्रीम का टेक्सचर रेडी हो चुका है। अब हम लोग इसको एक एयर टाइट जार में बंद करेंगे। मैंने शीशे का बाउल लिया है। तो आप लोग देख सकते हैं कि ये लास्ट में फिर भी इसके थोड़े से क्रंचेस रह गए थे, तो उसको मैंने प्रॉपरली साफ़ कर लिया है और मैं इसको अच्छे से स्पैचुला की मदद से मिक्स कर लूँगी ताकि इसमें कोई बबल्स ना रहें, क्योंकि अगर बबल्स आ जाएंगे तो आइसक्रीम का जो टेस्ट है वो प्रॉपरली नहीं आएगा, उसमें बर्फ़ आ जाएगी। तो उसके बाद मैं इसको पैक कर लूँगी। इसको तकरीबन हम 1 दिन के लिए फ्रीज़ करेंगे। तो चलिए अब हम लोग अपनी आइसक्रीम को देखते हैं। हमने 1 दिन इसको डीप फ्रीज़र में रखा था, तो अब हम लोग इसको ओपन करके देखते हैं। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत ज़्यादा मज़े की बनी है। आप लोग इसको ज़रूर एक दफ़ा घर में ट्राई करें।